आपको वेलकम करते हैं विनिंग सोल में। जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारे जो यहाँ पे यूथ के बच्चे मौजूद हैं और डिफरेंट डिफरेंट शोबों से हैं और इन्होंने अच्छी और आला तालीम हासिल की है। इसी के साथ हम अपनी बातचीत को कंटिन्यू रखेंगे और अब हम अपने दूसरे गेस्ट से बात करेंगे जो कि हैं सुमैया नायाब। आपको वेलकम करते हैं विनिंग सोल पे और इसी के साथ हम बातचीत को कंटिन्यू करेंगे और पूछेंगे आपसे कि आपकी एजुकेशन जो है वो क्या है और किस तरह आपकी एजुकेशन रही और फर्दर प्लानिंग्स आपकी क्या हैं। ठीक सुजैन, इससे पहले कि मैं अपना इंट्रोडक्शन दूँ, मैं पास्टर जी आपकी बहुत शुक्रगुजार हूँ। आई एम वेरी थैंकफुल दैट यू इनवाइटेड मी टू योर प्रोग्राम एंड आई रियली अप्रिशिएट योर एफर्ट्स एंड ऑल योर वर्क दैट यू डू फॉर द वेलफेयर ऑफ द क्रिश्चियंस, नॉट ओनली फॉर पाकिस्तान बट all the Christians all over the world. So I really appreciate your work and thank you so much once again for inviting me. Mere introduction ke liye main sabse pehle ye kehna chahungi ki I'm a very very blessed daughter of Jesus Christ. Praise the Lord. And I'm praise very thankful for that. Amen. I'll tell you a brief journey of my education. I did my schooling from Sacred Heart Convent. Right. Uske baad I went to Kinnaird College for my intermediate. Wahin se I did my graduation and last year I was graduated as a student of BA honors in English literature and recently I've joined my roots, my school Sacred Heart Convent, and I'm serving there as a teacher. Praise because the Lord. I Praise had the Lord. This free time in between my you know the educational journey, I had this gap, so I thought of using it. तो फिर मैंने सोचा कि इसे ज़ाया क्यों किया जाए, तो यही मैं अपनी क्रिश्चियन कम्युनिटी को सर्व करूं। तो प्रेजेंटली आई एम टीचिंग देयर एंड वेरी सून आई विल बी अप्लाइंग फॉर माय एमफिल। एमफिल, प्रेज द लॉर्ड। सुमैया, हम आपको अप्रिशिएट करते हैं। यू आर अ ग्रेट टीचर एंड ग्रेट स्टूडेंट एंड वी आर सो ब्लेस्टेड आल्सो दैट टाइम यू आर विद अस एंड यू आर शेयरिंग your good thoughts. Thank you so and much. God bless I'm you honored. More and more. Yes, I'm and really what honored. Do you think about our student, new student, they are watching right now, Winning Soul program, what do you have message for them? For the youth and the upcoming generation, the Christian generation specifically, I don't have a single message but a couple of messages. Right. And the first and the foremost one is that they should have a realization and awareness. Right. Awareness of what? Now that's the question. A realization that they are the Christians. They are the sons and daughters of the Christ. Right. They are not inferior. They are as superior as other communities. Right. They are, you know, I have seen this dilemma or this problem in many of the teenagers I've met. They are they give up without even trying, and that is not good because we have that potential. Christians, they are equally talented, they have those strengths, so I don't think so that they should give up right without even trying. So I want them to realize their potentials, their strengths, that they are equally you know capable like others, and for that they need to first of all have a you know a strong faith in God, because without having that strong faith in God, we cannot have that faith in ourselves too. Right. So believing and having that strong faith in God, we have to you know pursue that faith in ourselves, and then we have to you know realize our position, our status in the world. We are not you know a crab or a waste, you know, anyone who can you know use us like anything. We are you know we have to recognize our position. Praise the Lord. So secondly, I would like to say is that we should have a direction, a vision of our life, because we cannot you know live our lives like a stray cattle. We have to you know have some direction, a vision, and for that I think that we should seek guidance and counseling. I'm saying this from my experience, because I know that teenage is a kind of age that is very crucial. In this age, we can either you know find our direction, or we can be distracted. So the in this age, we specifically we should you know seek guidance, and they can be anyone.
our well wishers, our family members, our parents, our teachers, our friends, anyone. So I think that's very important to make right decisions in our lives, because when we'll have right decisions, when we'll take right decisions in our life, then we'll have a track on which we have to move. Right. And on that track, when we'll, you know, get a direction, we'll finally, you know, reach our destinations also. Amen. Amen. So your meaning, we can do everything. Anything. Yes. Sometimes we are thinking we are not able to do this and that. And we are thinking we are so weak person and I have not sources. Yeah. There are many. There are many small thinkings. Your meaning, we are able to do everything to reach the nation, preach the nation, and we get the job in everywhere, right? Yes. Through Jesus Christ. Only through Jesus. Only through First Jesus. We seek Jesus, exactly. Then we do everything. With the power of Jesus, right? Yes. So आपने बड़ा अच्छा कहा, मैं आपको अप्रिशिएट करता हूँ कि हमें गाइडलाइन की ज़रूरत है और उसमें हम अपने वालदैन से गाइड ले सकते हैं और कोई भी हो सकता है और हमें किसी से काम नहीं समझना चाहिए. कई दफ़ा हम समझते हैं कि हमें इस मुल्क में स्पेसिफिकली इन पाकिस्तान में वो हम आगे नहीं आ सकते. तो मैं समझता हूँ कि हम सब कुछ कर सकते हैं अपनी मेहनत के साथ. आपका कहने का ये मकसद है. तो हम आपको अप्रिशिएट करते हैं. और मैं आपकी एज क्या है? मेरी 23 है. मैं आपको अप्रिशिएट करता हूँ. नाज़रीन जोरदार तालियां बजाएं और खुदावंद आपको और ज़्यादा बरकत दे. आप मेरी स्टार हैं और खुदावंद मेरी दुआ है कि आप सब मेरे स्टार हैं. तो ये हमारे नौजवान बेटे और बेटियां जब सुजैन एम रखेंगे तो हम सब कुछ कर सकते हैं. और कलाम में लिखा है खुदा में रहकर एवरीथिंग पॉसिबल. कोई भी नामुमकिन नहीं है. जो कुछ हम करना चाहते हैं कर सकते हैं. मैं देखता हूं कि जब मैं आइजक टीवी बना रहा था तो एक पास्टर ने किसी को लिखा. उसने पाकिस्तानी पास्टर, मैं नाम नहीं लेना चाहता, मेरे नेबर ही थे चर्च, तो उन्होंने लिखा कि ये सब ड्रामेबाजी है, ये पाकिस्तान में नहीं हो सकता, कि ये पाकिस्तान में कोई क्रिश्चियन टीवी नहीं चल सकता. तो मैंने वो गोरे को, मुझे नहीं पता, उसने ला के मेरी गली में इस गोरे को दिखाया भी कि मैं बिल्डिंग उस वक्त बना रहा था. तो उसने कहा कि ये तो नहीं हो सकता. तो बाद में वो गोरे ने मुझे जा के मेल की, कहने लगा कि उस पास्टर ने, उसने नाम लिखा अभी ये उसने मुझे साफ बताया. मुझे दुख हुआ कि कई दफ़ा हम समझते हैं कि जो काम कर रहा है जी, कोई भी काम कर रहा है, तो खुदा सब कुछ कर सकता है. जस्ट हमें उसके लिए क्या है, ईमान से कदम उठाने की ज़रूरत है और हमें एफर्ट करने की ज़रूरत है. जब हम एफर्ट करेंगे तो खुदा दरवाज़ों को खोलेगा. आज मैं देखता हूँ कि सारे पाकिस्तान के चर्चेज चाहते हैं हमारा भी टीवी हो. मैं हर जगह पे देखता हूँ, छोटे छोटे केबल पर टीवी बना रखे हैं. नाज़रीन फेसबुक पर मैं देखता हूँ तकरीबन 200 से ज़्यादा क्रिश्चियन टीवी मैंने गिने हैं और देखता हूँ कि उससे पहले कोई भी टीवी नहीं था. तो आप देखें कि हर काम हम कर सकते हैं मसीह में रहकर. तो आज ये ना समझें कि मैं कुछ नहीं कर सकता. जस्ट आपको ईमान से स्टैंड लेना है और एक फोकस बनाना है कि मैंने इस फील्ड को ज्वाइन करना है. और मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि कलाम में पौलुस रसूल कहता है उस नेमत को चमका दे जो मेरे हाथ रखने के वसीला से तुझे हासिल है. ये नहीं कि आप एक दिन इस पॉइंट पर जाएं, फिर आप उधर जाएं, फिर इधर जाएं. एक ही फोकस रखें जो भी आपने करना है. आप ये नहीं है कि ईजी, बहुत सारे स्टूडेंट हैं मैं देखता हूँ कि पास्टर बनना चाहते हैं. पास्टर ही नहीं, हमें और शोबों में जाना है, डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है. हमने मेरे जो आईटी के इंजीनियर आप बन सकते हैं, आप बिजनेस में आ सकते हैं ताकि हम अपनी कौम को उठाएं और दूसरों के लिए बादशाह बरकत बने. और जितने भी आप पाकिस्तान के मसीह नौजवान हैं, मैं आपको कहना चाहता हूं कि अगर आप जिस कम्युनिटी में रहते हैं, अगर वो एक घंटा काम करता है तो आपको 2 घंटे काम करने की ज़रूरत है ताकि आप दूसरे लोगों के साथ कंपटीशन में आगे आ सके. जो मेहनत है, मेहनती के हाथ ही उसे दौलतमंद बनाते हैं. जो मेहनत नहीं करते फिर वो पीछे रह जाते हैं. तो ये स्टूडेंट जितने भी आप देख रहे हैं, मैं आपको यही कहना चाहता हूँ कि ये ना समझें मैं गरीब हूँ, मैं कुछ नहीं कर सकता. आप बहुत कुछ कर सकते हैं. आप मसीह के बेटे और बेटियाँ हैं. तो जो मसीह के बेटे और बेटियाँ हैं वो किसी से कम
नहीं है, क्यों सुजैन ऐसी है? प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड जी। इब्राहिम भाई, आप जो नौजवान स्टूडेंट हैं हमारे आईटी में आना चाहते हैं, आप उनकी क्या मदद कर सकते हैं और क्या उनको मैसेज आप देना चाहते हैं? उनके लिए मैसेज ये है कि वो अपने आप को पहले तो कर लें, सोच लें कि 10 साल बाद वो अपने आप को क्या कहाँ पे देखना चाहते हैं, उसके लिए वो गोल सेट कर लें। गोल सेट कर लें, गोल सेट करेंगे उसके लिए, गोल सेट करके उसको अचीव करने के लिए वो क्रॉल करें, जंप करें, रन करें, उस गोल को अचीव करें। आपका कहने का मकसद है पहले उन्हें गोल सेट करना है। मैं देखता हूँ कि कईयों के पास कोई गोल नहीं होता, वो कहते हैं कि मेरा कोई नहीं गोल, जो भी कुछ होगा वो देखा जाएगा। हमें पहले तो अपना गोल सेट करना है, फिर उसी के बारे में आजकल जैसे मनिका कह रही थी, हम इंटरनेट पर भी सर्च कर सकते हैं। जिस तरह सैमुएल ने भी कहा, हमारे टीचर हैं जो हमें अच्छा मटेरियल देते हैं इंटरनेट के ज़रिया से, तो हम वहाँ से स्टडी करते हैं फिर। तो मेरे ख्याल में जब गोल सेट कर लेते हैं तो उसी को ज़्यादा से ज़्यादा सर्च करें, स्टडी करें, फिर हम उस पर कामयाब हो सकते हैं। क्यों इब्राहिम, इसी तरह उसका बेस्ट तरीका ये है कि वो गोल्स जो है ना अपने लिख लें, फिर उसमें से एक चीफ गोल जो है ना सेलेक्ट कर लें और उसके लिए फिर वो प्लान डिज़ाइन करेंगे। STP यानी स्ट्रेटजी, टैक्टिक और प्रोसेस जी, कि उसको अचीव कैसे करना है। प्रेज द लॉर्ड। तो आपको कैसा लगता है आज आपके वालदैन को, आप आईटी के स्टूडेंट भी हैं इंफॉर्मेशन के और साथ साथ आप कंपनी भी रन कर रहे हैं, वालदैन को आपका कैसे फील करते हैं, उनको क्या प्राउड फील होता है आपके बारे में? उनको बहुत अच्छा फील होता है, बहुत अच्छा फील होता है, दे आर प्राउड, प्राउड फील करते हैं जी। तो आपका चर्च किस चर्च से तलक है? चर्च ऑफ पाकिस्तान कैथीड्रल माल रोड पे जो है। प्रेज द लॉर्ड, चर्च ऑफ पाकिस्तान कैथीड्रल माल रोड। खुदावंद आपको बरकत दे और मेरी दुआ है कि आपको बरकत दे और भी हम सवाल करेंगे जी। ब्रदर आप बताएं, सुलेमान शौकत साहब, आपका किस चर्च से तलक है? सर मेरा जो ताल्लुक है सेंट मेरिस चर्च गुलबर्ग टू कैथलिक। प्रेज द लॉर्ड। तो आप भी अपने बारे में बताएं कि और नौजवानों को आप क्या मैसेज देना चाहेंगे? सर जो बेसिकली जो मैंने अपने 6 साल के करियर में देखा है जी, ये यूथ जो है हमारा जो है होपलेस है, यूथ होपलेस है, वो करना ही नहीं चाहते बेसिकली जी। मेरे साथ भी स्टूडेंट्स हैं जो अभी तक 4 साल की डिग्री है, जिन्हें 6 ईयर्स अभी तक हो गए, वो करना ही नहीं चाहते। क्यों नहीं करना चाहते वो? होपलेस है, कहते जॉब नहीं मिलेगी हमें, क्या फ़ायदा इसमें करने का, पाकिस्तान है। अब ये इब्राहिम हमारे सामने मिसाल है, स्टूडेंट है और साथ कंपनी भी चला रहा है दोस्तों के साथ मिलकर, क्या ये यहाँ हम जिस मुल्क में रह रहे हैं वहाँ पर हम देखते हैं कि ये काम नहीं कर रहे? सर ये भी काम कर रहे हैं। हमें पहले जो बात की थी हमारी साहबजादी समिया ने भी, कि हमें अपना गोल भी बनाना है और हम सब कुछ कर सकते हैं। कई दफ़ा हम अपने जहन से ही बना लेते हैं कि हमें जॉब नहीं मिलनी। मैं लोगों को कहता हूँ थिंक बिग एंड गेट बिग, और जब हम छोटा सोचते हैं तो छोटे ही काम होते हैं। मैंने जब मिनिस्ट्री शुरू की, मैंने खुदा से डॉलर नहीं मांगे, पाउंड नहीं मांगे, मैंने खुदा से कहा कि मुझे रूहें चाहिए। आज मैं देखता हूँ जहाँ भी मैं जाता हूँ खुदा लोगों को लेकर आता है। जब आप बड़ा सोचेंगे तो खुदा आपके लिए बड़ा करेगा। आप इसके बारे में क्या फील करते हैं? सर एक इशू इनको ये भी स्टूडेंट्स को बेसिकली फाइनेंशियल जी, वो उनको ये होता है कि हम कर ही नहीं सकते, लेकिन यूनिवर्सिटीज़ में फाइनेंशियल एड डिपार्टमेंट्स से स्कॉलरशिप्स हैं, जब वो आएंगे एटलीस्ट आए तो सही, तभी खुदा खुद ही वसीला बना देता है, कहीं ना कहीं से हो जाता है। हम मैंने भी डिग्री की, मेरा एमफिल भी हो गया, सब कुछ हो जाता है। तो आपको कौन प्रोवाइड करता था ये सारा फीस और सारी चीज़ें? सर स्कॉलरशिप है वहाँ पे जी, मोर देन 30 ऑर्गेनाइजेशन है FC कॉलेज में जी, जो सपोर्ट करती हैं। प्रेज द लॉर्ड। जिसमें फॉर एग्जांपल UBL बैंक है, HBL है, डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन है, मिलके एक इनका भी है सेटअप जी। मुझे एक ईयर तो हमारे जो रेक्टर हैं उनकी स्कॉलरशिप है, James Tabby, उन्होंने दी स्कॉलरशिप। वैसे फाइनेंशियल एड डिपार्टमेंट है प्रॉपर, वो हेल्प करता है। इसी तरह KC में भी है, KC में भी मेरी सिस्टर ने किया है। प्रेज द लॉर्ड। तो हर जगह फैसिलिटीज हैं, लेकिन स्टूडेंट आते नहीं है बेसिकली। स्टूडेंट आते नहीं है और आते हैं तो वो करते नहीं है, करते नहीं, उन्हें मेहनत नहीं करते, मेहनत नहीं करते। तो मेहनत करनी चाहिए, आपका ख्याल है? जी सर जी। सुजैन आप और क्या कहेंगी इसके बारे में? जैसे कि भाई ने बहुत अच्छी बात की कि हमारे इंस्टीट्यूट में जो है बच्चों की हेल्प के लिए बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस बना दी गई हैं। समहाउ और दी अदर बच्चे जो हैं वो या तो खुद एफर्ट नहीं करते या लोग उनको सही गाइड नहीं करते, लोग गाइड नहीं करते।
और बच्चा अगर फॉर एग्जांपल कोई भी बच्चा है बहुत न्यू है किसी चीज़ को, मतलब अननोन है किसी चीज़ के लिए, और उसको कुछ भी नहीं पता कि उसने जाके क्या करना है, लेकिन वो वहाँ पे एक गाइडर ढूंढेगा जी, जब उसको एट द फर्स्ट स्पॉट ही गाइडेंस गलत मिल जाए तो कहीं ना कहीं जो उसका वो फेथ है ना वो कहीं ना कहीं लैक करना शुरू कर देगा। फिर ऑन द सेकेंड अगर वो किसी और को अप्रोच करेगा और सेम वही हरकत उसको दोबारा करने को मिलेगी तो फिर ना बच्चे नहीं पहुंचते। ये एक रीज़न है, बिकॉज मेरे साथ ऐसा हो चुका है। तो मैं समझती हूँ खाली मेरे साथ ही नहीं, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो इस चीज़ को, इस सिचुएशन को फेस करते हैं। इसमें क्या चीज़ ठीक होनी चाहिए कि वो लोग डायरेक्ट फाइनेंशियल एड्स को या जो दूसरी ऑर्गेनाइजेशन है उसको अप्रोच करें? वो ये है कि आपको एक सही गाइडर ढूंढना है, आपको सही गाइडेंस मिलेगी, बच्चा मेहनत से या कह लो दिलचस्पी से उसको अप्रोच करेगा। तो बात फिर यहाँ पे आ जाती है कि हमें एक अच्छा नमूना बनना है। तो जब तक हम किसी के लिए अच्छा नमूना नहीं बनेंगे तो कल को फिर हम उस बच्चे से, किसी से एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वो भी अपने आप को उसी अच्छे करेक्टर में जो है वो ढाले, जब तक हम खुद उस पर कोशिश नहीं करेंगे। तो यहाँ पे अगर हम फाइनेंशियल एड या दूसरी चीज़ों की अगर बात करें तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो लोग गाइड करते हैं ना उनको भी एक अच्छा नमूना बनने की ज़रूरत है। तो हमें एक दूसरे की हेल्प करनी चाहिए और बेलॉस करनी चाहिए बगैर किसी लालच के। तो आई बिलीव के हमारा जो आज का टॉपिक है कि अच्छा नमूना बनना चाहिए, वो कहीं ना कहीं समहाउ इससे लिंक ज़रूर करता है, चाहे वो फाइनेंशियल हो, चाहे वो स्पिरिचुअल हो, चाहे किसी भी फील्ड में हो। हमें एक ट्रू क्रिश्चियन, अ प्रॉपर ह्यूमन बीइंग जो है वो अपने आप को साबित करना है लोगों के सामने। सुजैन बहुत अच्छा आपने कहा, और हम देखते हैं कि हम अच्छा नमूना कैसे बन सकते हैं। जी मनिका, आप बताएं कि हम किस तरह अच्छा नमूना लोगों के लिए बन सकते हैं, कौम के लिए बन सकते हैं, पाकिस्तान के लिए बन सकते हैं, आप बताएं मुझे। जी, जैसे यहाँ पे सुजैन ने बात की थी कि हमें एक अच्छा गाइड बनने की ज़रूरत है ताकि लोगों को हम अच्छी तरह गाइड कर सकें। यहाँ पे ये बात मैं कहना चाहूँगी कि इन्होंने कहा था कि आप ऐसे काम करें जैसे आप मसीह के लिए करते हैं, या आपको एक ख़ुद से अच्छे ह्यूमन बीइंग बनने की ज़रूरत है। तो मैं यहाँ पे ये कहना चाहूँगी कि आप काम ये सोच के करें कि हम मसीहियों के लिए कर रहे हैं, हम एक दूसरे के लिए काम कर रहे हैं। इसमें जेलसी नहीं आनी चाहिए इंसान के अंदर, बल्कि इनको ये सोचना चाहिए कि हम एक दूसरे के बहन भाई हैं। तो अगर कोई हमारा, अगर एक मसीही है तो इसका मतलब है कि वो पूरे मसीहियों को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ये आप सबको, बल्कि एक दूसरे के साथ स्टैंड होने की ज़रूरत है, हेल्प करने की ज़रूरत है। तो दूसरे जो मज़ाहिब हैं उनकी नज़र में हम लोग जो हैं वो ज़्यादा सुपीरियर नज़र आएंगे, ज़्यादा अच्छे नज़र आएंगे, अगर हम सब मसीही एक दूसरे की हेल्प करें और प्रॉपर एक दूसरे को गाइड करें। तो ये उन्होंने बात बहुत अच्छी की थी कि हमें एक दूसरे को सपोर्ट करने की ज़रूरत है, एक दूसरे को सपोर्ट करने की ज़रूरत है, एक दूसरे को गाइड भी करने की ज़रूरत है, और एक दूसरे को अपलिफ्ट करने की ज़रूरत है। हम ये नौजवान, जितने भी नौजवान हैं, मैंने उनको ये भी बताऊँगा कि जब हम दूसरों को अपलिफ्ट करते हैं तो खुदा हमें अपलिफ्ट करता है। और मैंने अपनी लाइफ में देखा है कि मुझे एक वर्स बड़ी अच्छी लगती है खुदा के कलाम में से, जो दूसरों को शराब करता है खुदा उसे शराब करता है। यानी कि जब हम दूसरों के बारे में सोचते हैं, खुदा, मैं पंजाबी में कई दफ़ा कहता हूँ खुदा हमारे बारे में सोचता है, तो मैं हमेशा इस गर्ज से काम करता हूँ कि जब मैं दूसरों के लिए सोचता हूँ तो मैं कहता हूँ खुदा मेरे लिए सोच रहा है। तो ये वाकई खुदा ने इसी तरह किया है कि जब हम दूसरों के बारे में अच्छे ख्याल रखते हैं तो खुदा हमारे बारे में भी अच्छा करता है। तो और आप हमें बताएं कि समिया, कि किस तरह हम अपने नौजवान बेटे और बेटियों को आगे ला सकते हैं? मैं आज के टॉपिक के हवाले से पहले कहना चाहूँगी कि एक नमूना बनने के लिए, एक अच्छा नमूना, एक एग्जांपल बनने के लिए वी हैव टू स्ट्राइव फॉर परफेक्शन। एक एग्जांपल को परफेक्ट होना चाहिए हर एक चीज़ में, और सबसे पहले परफेक्शन लेने, हासिल करने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए कि हम मसीही मोहब्बत अपने दिलों में लेके आए। हमें हम्बल होना चाहिए जी। हमारे अंदर हलीमी होनी चाहिए जी। जो खुदा का सबसे बड़ा पैगाम है, बाइबल का निचोड़ जो है मोहब्बत और हलीमी, सबसे पहले ये होना चाहिए एक एग्जांपल एग्जाम्पलीफायर के लिए। सबसे पहले ये हमें मोहब्बत हर एक से रखनी चाहिए, हम ऐसे हर एक का काम करें, हर एक की मदद करें कि जैसे हम किसी भी अपने मसीही बहन भाई के लिए करें। तो
सबसे पहले ये बात है. दूसरी बात यह है कि हमारे इंटेंशंस अच्छे होने चाहिए. हमारे इंटेंशंस अगर अच्छे होंगे तो ही खुदा की मर्ज़ी भी हमारे साथ होगी. बिकॉज गॉड्स विल एंड आवर इंटेंशंस व्हेन दे विल गो हैंड इन हैंड यू नो दे कैन डू वंडर्स. आई बिलीव सो. एंड उसके साथ साथ अच्छा नमूना बनने के लिए भी चाहिए कि एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि वी शुड नो द वर्थ ऑफ आर टाइम. हमारा टाइम बहुत प्रेशियस है. एक एक सेकेंड स्पेशली यूथ को टीनेजर्स को ये रियलाइजेशन होनी चाहिए. दे कैन नॉट अफोर्ड टू वेस्ट देयर टाइम. हमें हर एक चीज़ टाइम पे करनी चाहिए क्योंकि बाइबल में भी टाइम की अहमियत पे वक्त की अहमियत पे बहुत जोर दिया गया है. तो इससे रिलेटेड भी हमें डिसिप्लिन रहना चाहिए. हमें वक्त की अहमियत रखनी चाहिए. और उसके साथ साथ मैं कहना चाहूँगी कि एक आइडियल को फियरलेस होना चाहिए जी. उससे कोई खौफ नहीं होना चाहिए. और उसके साथ साथ बेखौफ होने के साथ साथ हमें एक पॉजिटिव एटीट्यूड होना चाहिए हमारा लाइफ के लिए. क्योंकि मैं हर एक जगह के लिए नहीं कहती लेकिन पाकिस्तान में व्हाट वी क्रिश्चियंस फेस इज़ मोस्टली डिप्रेशन एंड वी फेस लॉट ऑफ चैलेंजेस. तो इन दीज चैलेंजेस वी हैव टू यू नो इट बिकम्स कंपल्सरी एंड मैंडेटरी टू हैव अ पॉजिटिव माइंडसेट. क्योंकि अगर पॉजिटिव माइंडसेट होगा तो ही हम अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं. और अगर हमारे जहनों में दिल में नेगेटिविटी होगी तो हम कभी ग्रो नहीं कर सकते. बिल्कुल समिया आपने बिल्कुल वजह कहा है कि जब हम नेगेटिव सोचते हैं तो नेगेटिव ही होता है. थिंक पॉजिटिव एंड गेट पॉजिटिव. और मैंने अपनी लाइफ में देखा है कि कलाम में लिखा है जो कुछ तुम ज़मीन पर बांधोगे वही आसमान पर बंधेगा. जो कुछ तुम ज़मीन पर खोलोगे ये बाइबल का फैसला है कि वही कुछ आसमान पर मैं खोल दूंगा. कलाम लिखा है मैं तेरे मुँह में ज़िंदगी और मौत तेरी ज़बान के अंदर रखता हूँ. मेरे और आपके जब हम जैसा सोचेंगे खुदा वैसा ही करेगा. लोगों की सोच जो है ना अपने आप को कई दफ़ा वो बड़ी छोटी बना लेते हैं. वो समझते हैं कि बस दुनिया इतनी है. मैं समझता हूँ कि खुदा जब हम बड़ा सोचते हैं तो फिर खुदा बड़ा ही करता है. अपना सर्कल जितना बड़ा करोगे आपके जो है क्या कहना टारगेट्स और आपकी अचीवमेंट्स उतनी बड़ी होंगी. कई दफ़ा हम देखते हैं कि हम सोचते हैं कि हमारे पास तो इतने वसाइल नहीं है. मेरा बाप गरीब है मैं नहीं कुछ कर सकता. मेरे पास तो कोई सिफारिश नहीं है. हम ये सारी बातें खुद ही सोचते रहते हैं. हम ये नहीं देखते कि जो बादशाहों का बादशाह है जिसके हम फॉलोवर हैं यीशु मसीह है वो हमारे साथ है तो कौन हमारे सामने खड़ा हो सकता है. कोई दुनिया की ताकत नहीं खड़ी हो सकती. हम सब कुछ कर सकते हैं. जस्ट हमें यीशु मसीह पर ईमान रखने की ज़रूरत है और हमें उस पर ट्रस्ट करने की ज़रूरत है. कलाम में लिखा है मुबारक है वो शख्स जो खुदावन पर तवक्कल करता है और मलाउन है वो शख्स जो इंसान को बाजू बनाता है. हमें इंसानों की तरफ नहीं देखना हमें खुदा की तरफ देखना है. जब खुदा की तरफ देखेंगे मैंने देखा है कि हम खूब कामयाब होंगे. क्यों फ्रहीम भाई ऐसी इसी तरह ना कि जब हम कई दफ़ा मैं बहुत सारे बच्चों को जानता हूँ गरीब बच्चे थे और उन्होंने मेहनत की आज खुदा ने बड़े मकाम पर लेकर गया. मैं सुपीरियर यूनिवर्सिटी में एफसी कॉलेज में मैं तबस्सम इकबाल भाई हैं मेरे दोस्त हैं कैनेडा में. मैं उनको देखता हूँ उनकी वालद की डेथ हो गई और उनकी वो स्टडी की उन्होंने सुपीरियर से उसके बाद आईटी का जिस तरह आप कर रहे हैं. आज खुदा के फजल से वो अपनी सारी फैमिली को भाइयों को भी वहाँ पर ले गए हैं और खुदा ने आईटी का बिजनेस भी कर रहे हैं पॉलिटिशियन में भी हैं. तो मैं कई दफ़ा देखता हूँ क्या उनको तो उनके वालद की डेथ हो गई जिस तरह हमने आमर ने हमें बताया कि वालद उनके नहीं इस दुनिया में. तो उनके वालद नहीं थे वो पढ़े उन्होंने मेहनत की आज खुदा उनको अच्छी जगह पर लेकर गया. यानी कि मेहनत से है ना कि अगर वो सोचते मेरा बाप नहीं है तो मैं तो कुछ नहीं कर सकता. उन्होंने मेहनत की आईटी में ही उन्हें आगे कैनेडा में वहाँ पर खुदा जॉब के लिए ले गया. आज वो आईटी के मास्टर हैं आईटी में ही खिदमत कर रहे हैं. तो क्या अगर वो बन सकते हैं तो और स्टूडेंट क्यों नहीं बन सकते. बिल्कुल उन्होंने एक होप जो था वो उसको मतलब कह लें उसका हाथ नहीं छोड़ा उन्होंने जी. और उनका जो ईमान था वो खुदा में था और उसी के ऊपर जो चल के उन्होंने अपना एक ट्रैक चूज किया था उसको उन्होंने छोड़ा नहीं. जिसकी वजह से उन्होंने मेहनत भी की और मेहनत का फल भी उनको मिला. और आज मैं जितने भी आप स्टूडेंट हैं मैं बताना चाहता हूँ कि वो साथ बिजनेस भी कर रहे हैं
आईटी में भी और साथ क्या है कि पॉलिटिशियन में भी साथ चले गए। मकसद कहने का कि वो भी मैंने स्टूडेंट उनको देखा था, मेरे पास जब मिनिस्ट्री मैंने शुरू की सबसे पहली उन्होंने वेबसाइट बनाई इफ्राहिम फ्री ऑफ कास्ट, यानी कि वॉलंटियर टर्नल लाइफ की वो साथ खिदमत कर रहे थे कि उन्होंने वो वेबसाइट लॉन्च की जब वो 2001 में बना रहे थे। तो जब मैं लिखवा रहा था ये मैंने करना है, तो मैंने तबस्सम भाई को कहा कि लिखो कि टीवी भी बनाना है। अब 2001 में सिर्फ पीटीवी टीवी चलता था पाकिस्तान में और कोई टीवी नहीं था। आप देखें कि उस वक्त तो कोई मीडिया नहीं था, लेकिन खुदा मेरे दिल में खुदा ने डाला था। और खुदा जब हम सोचते बड़ा है तो खुदा करता भी बड़ा, तो वो रुक गए, मुझे कहने लगे ये टीवी कहाँ से आएगा, पाकिस्तान में तो पीटीवी टीवी है। मैंने कहा ये खुदा लेकर आएगा। आज भी वो मुझसे बात करते हैं तो कहते हैं कि आप जो कहते थे खुदा ने वैसे ही किया है। यानी कि आज उस स्टूडेंट को मैंने देखा कि वो उस वक़्त पढ़ते थे तो वॉलंटियर चर्च में खिदमत करते थे, अपना वक्त नहीं ज़ाया करते थे कि अपनी खिदमत चर्च में वॉलंटियर पेश करते थे। और आज खुदा ने उनको अच्छा घर दिया है वहाँ पर कैनेडा में, सारे भाइयों को खुदा ने बरकत दी है। तो मैं समझता हूँ कि स्टूडेंट सब कुछ कर सकते हैं, और उन्हें चाहिए कि अगर फारग हैं तो कंप्यूटर की क्लासेस ले लें, या अगर फारग रहने की बजाय घर में बैठने की बजाय आप किसी भी जगह पर जाकर वॉलंटियर साथ काम कर सकते हैं, उससे हम एक्सपीरियंस ले सकते हैं। मैं बहुत सारे मैं एक दिन शौकत खानम को विजिट कर रहा था, तो मैं वहाँ पर बहुत सारी लड़कियों को लड़कों को मिला, मैंने कहा आप क्या करते हैं, वो कहते हैं हम यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं, हम फारग हैं, हम इनकी मदद कर रहे हैं हॉस्पिटल में मरीजों की। मैंने कहा कि ये अपना वक्त, मैंने एक लड़की से पूछा तू कहाँ से आई है, कहने लगी मैं ये काफ़ी दूर से आई हूँ। तो मैं हर रोज़ क्योंकि मैं घर में फारग रहती हूँ, यहाँ आकर मैं हॉस्पिटल में लोगों की मदद करती हूँ, मैं एक्सपीरियंस ले रही हूँ। तो मकसद क्या है, उससे हम आगे वक्त ज़ाया करने की बजाय हम उस वक्त को ज़ाया नहीं करते, बल्कि उसको अपने लिए इस तरह बना देते हैं कि वो कहीं ना कहीं हमारे लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। जैसे कि इन्होंने कहा कि मैं बहुत बिजी रहती हूँ, और मैंने भी आगे मेंशन किया कि हमें अपने आप को ना बिजी रखना चाहिए, जरूरी है। तो सैमुअल भाई, आप बिजनेसमैन बनना चाहते हैं, हमारे नौजवान बच्चों को क्या मैसेज देंगे आप? फर्स्ट ऑफ ऑल, जस्ट लाइक बेनी हिल वंस सेज के इफ यू डोंट नो हाउ टू फ्लाई then run, if you don't know how to run then walk, right. If you don't know how to walk then cruel yourself, but no matter whatever you do you have to keep move forward, right. Main ye kehna chahta hu apni jo youth ko, no matter you have no resources, ji financial aid hai, ji wo ek alada resource hai, ji aapko ek acha guidance bhi chahiye, wo ek alada cheez hai, ji lekin mere behno aur mere bhaiyo एक एम अपने जहन में रखो। वंस आई वॉज इन अ डिबेट कॉम्पिटिशन सर, ओवर देयर मोर देन 500 to 600 पीपल आर देयर टू हेयर अस। आई वॉज सिटिंग एंड वन ऑफ द कैंडिडेट सिटिंग बिसाइड मी, ही सेड टू मी डू यू फील अफ्रेड, जी आई वॉज क्वाइट, आई डिडंट आंसर। ही सेड अगेन डू यू फील अफ्रेड, आई जस्ट रिमेन क्वाइट। ही आस्क्ड दैट क्वेश्चन थर्ड टाइम एंड आई सेड Do you know the Bible says the God did not give you the spirit of fear, right, but love, power and self-control. Yeah, right. Then I go to the stage and I won a prize over there. A first prize. Amen. Praise the Lord. Hame fear nahi karna chahiye. So what I want to say to the youth, you want guidance? So ask Jesus. Right. He is the one who provide each and everything, because the Bible says khuda se mohabbat rakhne walon ke liye sab cheeze puri kainat ji milkar bhalai paida karti hai. Amen. So if you seek Jesus, if you only seek Jesus, he will provide financial aid, he will provide donors, he will provide each and everything. I will remember that I didn't have resources, right, to pay the fee of FCC, but as early in the morning I got up, I tied my shoes, I run through FCC. FCC building is S block in front of me. I stretch my hands toward FCC every day at 5:04 morning. I pray, I say, Jesus, that I will study here. Amen. And you will provide me fee, you will provide me scholarships, you will provide me each and everything I need,
this FCC is mine because you says wherever you lay your foot, yeah, the place is yours. Yes. Amen, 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 amen. So when I enter into FCC, sir, he provide me each and everything. Amen. Scholarships. Praise the Lord. Free scholarships. He will provide me the precious degree of FCC. I'm doing the BBA and it's a most expensive, precious degree of FCC. Other than he provide me sources in N Block. Ahmed Said, he is the administrator over there, and I don't know how. I entered into his office, he welcomed me. Right. I know James Tabby. I went into his office. I know the whole N Block. The N Block in FCC is called the administration building over there. Right. So Jesus just summit that building into my hand. I went to account office, I went to advancement, I went to each and everything. And everybody, every officer, every colleague, every student, they welcomed me very warmly. I was so surprised that then how is happen? How is going to be happen? Right. Once I was standing in the FCC ground, I was looking up to sky and Jesus said, do you remember that you asked from me that this college is yours? It's yours. Amen, amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. ये ईमान की बात है. It's yours. Yeah. Then I asked Jesus, okay, you give me this college, this is not enough. I want Oxford now. I want Oxford now. I want something else. I want something else, Jesus. Because you are my provider. I know. You can do each and everything for me. Because Paul says, he who strengthens you, you can do each and everything in him. Amen. Each and everything, amen, in him. You can do that. Right. You can do that. So I want to say to youth, if you don't have resources, Jesus is your resources. Amen. If you don't have guidance, Jesus is your guidance. Yes. If you don't have each and everything, go down. Bow down in front of Jesus. Just ask that. We want that. And believe me, my sisters, my brothers, my fathers, my mothers, whoever is listening to me, whoever is watching me right now, I want to say them that Jesus is going to provide you no matter how. No matter, amen, where, amen, no matter, amen, from around the world. Right. He is going to provide you. He is going to provide you each and everything, whatever you ask. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Yakeenan, Samuel ne bahut khoobsurat kaha hai. Yeesu Masih hamara source hai. Aur aap imaan rakhein ki jab hum Yeesu Masih ke saath chalenge, to khuda sab kuch provide karega. Yakeenan, aaj ki aapne in students ki baaton ke wasila se बरकत पाई है. और मैं समिया से दरख्वास्त करूंगा कि आप एक नज़म आप शेयर करना चाहती थी. आपकी नज़म के साथ हम उसके बाद दुआ करेंगे. ऑलराइट, कीपिंग इन व्यू अ क्रिश्चियन यूथ, आई हैव रिटन अ फ्यू लाइंस फॉर देम. एंड द टाइटल गोज एज अ चोजन जेम. नाउ आई हैव चोजन द मेटाफर ऑफ अ जेम फॉर आवर क्रिश्चियंस. A Christian, we are, you know, precious, precious gems. And I've given the title A Chosen Gem because we are the chosen people of the Christ. All right, moving on. A rarity, an unheeded piece of stone I am for this busy world. A crab, an obstacle of the way I am for this ignorant world. But wait. The sparkle in me can't diminish, despite this layer of enfolding dust. Through my elegance and worth so lavish, to fulfill the reason of my creation is must. Well, it's time for the revival. And all I need is an admiring hand, who enhances me with an enamel, for a purpose so grand. Never imagined a luminous future in that dark pit. But now I shine with vigor. Appealing and inspiring is my every bit, being a desire of each and every digger. So this was my poem and it had four stanzas. Basically, it's, a journey or, you know, a four phases of a Christian's life. You know, in the first stanza, I'm trying to say that the Christian, he is the hopeless Christian. Although he is a gem, he is a precious stone, but he thinks that the world is ignorant of his worth. He is, you know, used as a crab. So he is, you know, taken as an obstacle. He is totally hopeless. So in the first stanza, this has been said.
In the second one, a realization and awareness has, you know, shown to the Christian, to the gem, who is, you know, now realizing his worth. And he's saying that, no, I just can't waste my talents. I have to move on, no matter what the obstacles or the hardships I have to suffer. So, and he says that I have so much elegance and I am so worthy that I have to fulfill the purpose of my creation, because we know that each one of us, we are, you know, created for a purpose. So in the third stanza, the gem says to itself that it's time for a revival, it's time for a change. So he says that, all right, I am a gem, I know my worth, but I cannot achieve anything on my own. I need a helping hand, an admiring hand, and this hand, you can say, is the hand of the Lord, is the hand of our God. He is, you know, asking a direct help from God. And on another level, we can also see it as an admiring hand of our well-wishers, of our family members, our friends, any hand. And he says that, all right, I have the potential, I just need resources. So once I get the resources, I'll be, you know, all ready to shine all over the world. And in the last stanza, when the gem, it gains its status, it's, you know, the proper status of a gem, a shining, a luminous gem. Then the gem explains its feelings, that he was so hopeless in the past, but now he is so proud, and the gem is so proud of itself that it is now shining with vigor, with all its power, with all its energy. And now it says that he is so precious, that the same gem which was ignorant in the past, it's now so precious that each and every digger is in search of it. Meaning that now when we realize our worth, when we have polished and refined our personality, now each and every one of us would like to sit with us, have a talk with us, and want us in their lives. Thank Amazing. You. Thank you very much. So you wrote this? Yes, I wrote it. That is the most precious poem I've ever heard, because somehow or the other, people cannot find themselves in a proper way. Yes. So every person is made for a purpose. Yeah. We are the unpolished diamonds, and we have to polish ourselves, and we have to find the beauty and the sparkling in ourselves, which God has already made within us. Exactly. So that is beautiful. Thank you so much. Thank you. So beautiful. Praise God. बहुत खूबसूरत आपने कहा, और यकीनन हम सब खुदा के खास मकसद के लिए बनाए गए हैं. Just हमें पता नहीं चलता कई दफ़ा कि हम किस मकसद के लिए बनाए गए हैं, और हमें अपने मकसद को जानने की ज़रूरत है कि हम किसी से कम नहीं हैं, हम किसी से कम नहीं हैं, हम भी स्टार हैं, यीशु के भी और अपने माँ बाप के, हम रॉयल फैमिली से रॉयल फैमिली से और हमें कभी भी किसी से कम नहीं समझना चाहिए. ये ज़रूरी नहीं है कि हमारे पास अगर सोर्स नहीं है तो हम समझें कि काम है, हम किसी से भी काम नहीं है. अगर खुदा ने हमें हिकमत दी है, टांगे दी हैं, आंखें दी हैं, बदन दिया है, हम सब कुछ कर सकते हैं. वी शुड बी वेरी प्राउड दैट वी आर क्रिश्चियन. एग्जैक्टली. तो ये बहुत मुबारक चीज है कि हम उस पाक खून में से हैं, उस पाक घराने में से हैं. वी आर द रॉयल हाईनेस, वी आर द फॉर्चुनेट. आमेन, आमेन. सो वी गिव ऑल ग्लोरी टू जीसस. नाज़रीन, जितने भी आप नौजवान बेटे और बेटियां देख रहे हैं, इन बच्चों के आपने ख्यालात सुने हैं, आप इनको अपनी दुआओं में भी याद रखें. आएँ, अपने सरों को झुकाएँ, हम आपके लिए दुआ करेंगे, इन स्टूडेंट के लिए दुआ करेंगे. आज मैं स्टूडेंट के लिए दुआ करूंगा. बहुत सारे स्टूडेंट मुझे शिकायत करते हैं, पारी साहब आप दूसरों के लिए दुआ करते रहते हैं, आप हमें भूल जाते हैं. तो आएँ, हम आपके लिए भी दुआ करेंगे. आज के बाद आप भी इन बच्चों की तरह स्टार बन सकते हैं. अपना गोल सेट करें और उस पर वर्क करें, फिर खुदा के आगे दुआ करें, खुदा आपको कामयाब करें. आए हम दुआ करें. खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुदस, मेरा दिल तेरी शुक्रगुजारी से भरा हुआ है, मैं सुजैन के लिए और इसी तरह सुमया के लिए और इसी तरह खुदा देख मैं मनिका के लिए, सैमुएल के लिए, प्यारे भाई इब्राहिम के लिए और इसी तरह खुदा देख मैं प्यारे भाई आमर के लिए, सुलेमान के लिए, इन तमाम स्टूडेंट्स को तेरे खून में छुपा देता हूँ. तेरी मिन्नत करता हूँ इनको खूब कामयाब करना, ताकि खुदा तेरे फजल से जो कुछ इन्होंने शेयर किया है आज एक एक स्टूडेंट के लिए, नौजवान बेटे और बेटी के लिए,
باعث برکت ہو, اور جتنے بھی اسٹوڈنٹ دیکھ رہے ہیں ان سب کو بھی خوب کامیاب کرنا, ان کو یونیورسٹیز میں لے کر جانا, جو بھی خدام جنہوں نے میٹرک کے ایگزام دیے ہیں جب یہ پاس ہو کر جائیں کالجز میں تو خدام ان کی ساری فیسز کا بھی انتظام کرنا, اور کبھی بھی خدام دیکھ یہ کسی سے کم نہ ہو بلکہ تیرا پاک روح میرے بیٹے اور بیٹیوں کو بزنس مین بنائے, انجینئر بنائے, ڈاکٹر بنائے, بیوروکریٹ بنائے, اور بڑے بڑے فیسر بنے پاکستان میں, تاکہ آئندہ دنوں میں ہمارے بیٹے اور بیٹیاں جج بھی بنے, اور خدا اس ملک میں پاکستان آرمی میں جائیں, اور خدا دوسرے اداروں میں جائیں تاکہ جا کر ملک کی خدمت کریں. اور میری دعا ہے ان کے والدین کے لیے بھی, ان کے والدین کو بھی زندگی عمر کی درازی دیں جو اپنے بچوں کی اسٹڈی پر خدا پیسہ انویسٹ کرتے ہیں, اور بچوں کو توفیق دے یہ اپنے والدین کے فرما بردار وفادار رہیں, اپنے باپ کے بھی وفادار رہیں, ماں کے بھی وفادار رہیں, تیرے بھی وفادار رہیں, اور یہ دوسری قوموں کے اندر نمونہ بنیں. جیسے کہ خدا تو نے کہا کہ ہمیں نمونہ, اچھا نمونہ بننا ہے تاکہ لوگ جانیں کہ ہم مسیح کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں. اور آج کی ساری ونک سول کا آنر عزت تیرے بیٹے یسوع کو ملے, مسیح کے نام میں. آمین, آمین. تھینک یو جیسس, پریز دی لارڈ. تھینک یو ویری مچ سوزین, آپ نے بڑا اچھا ہوسٹ بھی کیا. خدا مند آپ کو برکت دے اور کثرت سے استعمال کرے. ابراہیم آپ کا بھی شکریہ, ہماری دعائیں آپ کی کمپنی کے ساتھ ہیں. تو ناظرین اگر آپ کوئی آئی ٹی کا مشورہ لینا چاہیں, ویب سائٹ ڈیولپ کرانا چاہیں, یا کوئی بھی آپ سافٹ ویئر بنوانا چاہیں, تو آپ ہمارے صاحبزادے ابراہیم یونس سے رابطہ کر سکتے ہیں یا ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں, ہم آپ کی مدد کر سکتے ہیں. یہ اسٹوڈنٹ ہیں, ہمیں ایسے اسٹوڈنٹ کو پروموٹ کرنا چاہیے تاکہ ان کے لیے ہم سورس بن جائیں, بجائے ہم اور کسی کو پیسے دیں ہم ان کو پیسے دے کر وہ کام کروا سکتے ہیں. میری دعا ہے کہ آپ کو خدا بہت سارا بزنس بھی دے. تھینک یو, آمین. اور سلیمان آپ کا بھی شکریہ, آپ کی فیملی کا بھی خدا ان برکت دیں. اور اسی طرح شاعر صاحب ہمارے فیوچر کے لیکچرار شاعر, خداوند آپ کو برکت دے. عامر بھائی, اور خدا میری دعا ہے کہ عامر عاشق کو خدا برکت دے, اچھا لیکچرار بنائے. اور اسی طرح سیموئل صاحب آپ کو خدا اچھا بزنس مین بنائے, آپ کا بھی شکریہ. منیکا آپ کو اچھی ٹیچر بنائے, اور آپ سنڈے اسکول کی خدمت کرنا چاہ رہی ہیں, ہماری دعائیں خدا آپ کو کثرت سے استعمال کرے. اور سمیہ آپ آر ایڈی ٹیچنگ بھی کر رہی ہیں, اسٹوڈنٹ بھی ہیں, ہماری دعائیں کہ خدا آپ کو بھی اچھا لیکچرار بنائے, اور جو بھی آپ کی رویا ہے اس کے مطابق خدا آپ کو استعمال کرے. خدا ہند آپ کو برکت دے. یقیناً آج کے پروگرام کے وسیلہ سے آپ نے برکت پائی ہے, خدا ہند آپ کو برکت دے, اور آپ بھی میرے عزیز و اچھا نمونہ بن کے ملک پاکستان میں اٹھیں اور اس ملک کے لیے کام کریں. پاکستان زندہ باد.